हाउ टू मेक बोट टावर। उसके लिए आपको सिर्फ दो चीज़ें चाहिए, ओक बोट और स्ट्रिंग। आपको स्ट्रिंग इस तरह रखनी है, उसके ऊपर एक और स्ट्रिंग रखनी है, इस तरह रख के एक और स्ट्रिंग रख देनी है आपको। ठीक है, उसके ऊपर स्ट्रिंग के ऊपर बोट रखती जानी है इस तरह, और इसी तरह आपकी बोट बनती जाएगी। इस तरह आपकी बोट बनती जाएगी और इसकी इसी तरह आपका वो टावर बन जाएगा पूरा।